Veteran Bollywood actor Dharmendra is unwell. He was admitted to the Breach Candy Hospital last week and he has been in the ICU for the past several days. However, his condition worsened this morning, leading to increased visits from some family members. Sources say that Dharmendra has been shifted to an ICU ventilator after his condition worsened today. He is currently said to be responding to treatment. However, no official statement has been issued yet by the family or the hospital. हम इस वक्त साउथ मुंबई के ब्रिज कैंडी अस्पताल में हैं। अस्पताल के बाहर यहाँ पर जो सुरक्षा व्यवस्था है वो पुख्ता कर दी गई है। गांव देवी पुलिस की 2 गाड़ियां यहाँ पर पहुंची हैं। अंदर 4थे फ्लोर पर धर्मेंद्र को एडमिट किया गया है। 31 अक्टूबर को फिल्म अभिनेता ही मैन धर्मेंद्र यहाँ पर आए। 89 इयर्स की उनकी उम्र है और ये जो ब्रिज कैंडी अस्पताल है 11 फ्लोर का, इसकी 4थी मंजिल पर ही उन्हें यहाँ पर एडमिट किया गया है। एक बड़ी बात यह है कि पिछले 2 दिनों से उनकी तबीयत थोड़ी नासाज बनी हुई है। उन्हें आईसीयू में भी ले जाया गया था। वो मेडिसिन्स को रिस्पॉन्ड कर रहे हैं लेकिन उसके बाद वो बातचीत नहीं कर रहे हैं। परिवार में उनकी जो पत्नी है हेमा मालिनी, वो अस्पताल में लगातार हर रोज़ आ रही हैं। कुछ ही देर पहले हेमा मालिनी अस्पताल से बाहर निकली हैं। मीडिया ने उनसे बात करनी चाहिए तो हेमा मालिनी ने मीडिया से फ़िलहाल बात करने से मना किया। वो किसी भी सवाल का जवाब नहीं दे रही थी। अंदर उनके जो मैनेजर हैं धर्मेंद्र के, उनके पीआर की टीम है, उनके कुछ रिश्तेदार हैं, वो मौजूद हैं। 4थे मंजिल पर एडमिट किया गया है धर्मेंद्र को। 4थे मंजिल से सटा हुआ आईसीयू सेंटर है। ये अभी तक कंफर्म नहीं हुआ है कि धर्मेंद्र जो है वो मेडिसिन को रिस्पॉन्ड कर रहे हैं कि नहीं, लेकिन इतना ज़रूर कंफर्म हुआ है कि उनका पूरा परिवार उनसे लगातार मिल रहा है।